हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल अगेन। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि पीसी और लैपटॉप यानी कंप्यूटर और लैपटॉप पर होने वाला ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट आप मोबाइल में भी कर सकते हैं। हम में से बहुत लोग ऐसे हैं जिनके पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है लेकिन मोबाइल फ़ोन है, और हमें मोबाइल फ़ोन में भी हमारी टाइपिंग स्पीड ज़्यादा होना भी बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे आप मोबाइल में ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट के ज़रिए अपनी मोबाइल की टाइपिंग की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखिए। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल आइकन को भी दबाना ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले अपने ब्राउज़र पर जाना होगा। मैंने अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया है। अब हमें इस पर सर्च करना है ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट। हमने सर्च कर लिया ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट। अब हमें सबसे फर्स्ट वाली वेबसाइट को ओपन करना है। ये देखिए गाइस, हमने फर्स्ट वेबसाइट को ओपन कर लिया और हमारा टाइपिंग टेस्ट सामने है। हमें यहाँ पर 3 तरह के टेस्ट गिवन है, जिसमें से तीनों में अलग अलग टाइम, अलग अलग टाइप का टेस्ट है। जैसे फर्स्ट टेस्ट 1 मिनट का है और टेक्स्ट का टेस्ट है। सेकंड 3 मिनट का है जिसमें सेंटेंस का टेस्ट है। और थर्ड यानी लास्ट हमारा 5 मिनट का टेस्ट है जिसमें वर्ड्स का टेस्ट दिया है। प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखिए, हम आपको तीनों तरह के टेस्ट करके दिखाएंगे। चलिए गाइस, हम पहला वाला टेस्ट स्टार्ट करते हैं। ये देखिए गाइस, हमारा 1 मिनट वाला टेस्ट जो कि टेक्स्ट का टेस्ट है। इसमें हमें 1 मिनट गिवन है जो यहाँ पर मेंशन है, और हमारे यहाँ पर मिस टाइप्ड वर्ड की भी काउंटिंग की जाएगी और टाइपिंग स्पीड भी काउंट की जाएगी। यहाँ पर जहाँ पर लिखा है क्लिक और टैप हियर एंड स्टार्ट, यहाँ पर जैसे ही हम एक वर्ड लिखेंगे तो हमारी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। हमें 1 मिनट के अंदर ये पैरा कंप्लीट कर लिया तो हमारी टाइपिंग स्पीड सबसे ज़्यादा है या कम है आपके सामने आ जाएगी। आप जो भी गलत वर्ड लिखेंगे यहाँ पर सब मेंशन होगा, लेकिन वो आपको बाद में बताया जाएगा कि आपका गलत वर्ड कौन सा था और कितने गलत वर्ड हैं। चलो गाइस, हम फर्स्ट टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। ऐसो ये देखिए गाइस, जैसे हमारा टेस्ट कंप्लीट हुआ है तो हमारे टेस्ट में बताया गया है कि हमारी टाइपिंग स्पीड 21 WPM है, और हमारे पैरा में 18 मिसटाइप्ड वर्ड यानी कि 18 वर्ड गलत है। हमारी स्पीड सिर्फ एवरेज है, नॉट फ्लुएंट, नॉट फास्ट, और नहीं ज़्यादा स्लो है। ऐसे आप अपने तीनों टाइपिंग टेस्ट को कर सकते हैं। तो गाइज़, कैसी लगी मेरी टाइपिंग टेस्ट वाली वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताना और लाइक करना। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ताकि और बेल आइकन भी दबाना ताकि मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिले। सो गाइज़, थैंक यू फॉर वॉचिंग।